तो दोस्तों भैया से मिलने और हम लोग अब जा रहे हैं, छोटू है साथ में मेरा भाई, और हम लोग जा रहे हैं सर्विस सेंटर की तरफ। और सर्विस सेंटर जाने के बाद मैं आपको वीडियो में दिखाऊंगा कि मेरी गाड़ी का किस तरह सर्विस हुई है। ठीक ना, वीडियो में बने रहें। तो हम लोग पहुंच गए हैं सर्विस सेंटर और सर्विस का हम लोग का नंबर मिल गया है। जैसे देख लीजिए ये नंबर है हमारा, और हम लोग चलते हैं और सर्विस सेंटर में जाके किसी एक व्यक्ति से पूछते हैं और उनसे बात करते हैं। और हमारा नंबर 11 नंबर है, और देखते हैं कितनी सर्विस के बाद हमारा